फैक्ट नंबर 1, अमेरिका में हर रोज करीब 2 करोड़ मुर्गे खाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 2, टाइगर एक ऐसा जानवर है जो अपने बच्चों की देखभाल नहीं करता। टाइगर के बच्चों की देखभाल एक फीमेल टाइगर ही करती है। फैक्ट नंबर 3, धरती पर सिर्फ चींटियों का बोझ 1 करोड़ टन से ज्यादा है। फैक्ट नंबर 4, एक ऊंट अपने पेट की थैली को मुंह से बाहर भी निकाल सकता है। फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है कि घोड़े और चूहे ही मात्र ऐसे जीव हैं जो दूसरे जीवों की तरह उल्टी नहीं कर सकते। फैक्ट नंबर 6, ओनागोदौरी प्रजाति के मुर्गे बाकी के नॉर्मल मुर्गे से काफी अलग दिखाई देते हैं क्योंकि इनकी पूंछ काफी लंबी होती है। फैक्ट नंबर 7, भेड़ फोटो में एक दूसरे को पहचान सकती हैं। फैक्ट नंबर 8, मगरमच्छ जब किसी भी जानवर को खाता है या निगलता है तो उसकी आंखों से आंसू निकलते हैं। फैक्ट नंबर 9, उल्लू एक ऐसा जीव है जो भूख लगने पर अपनी ही प्रजाति के दूसरे उल्लू को खा जाता है। फैक्ट नंबर 10, बसंजी प्रजाति का ये कुत्ता अपनी पूरी जिंदगी में एक बार भी नहीं भौंकता।